देख सकते हैं दोस्तों आप लोग, ये वॉशिंग मशीन वीडियोकॉन का इसका वायरिंग किया जा रहा है। मोटर टाइमर से वायरिंग कैसे करते हैं आप लोग देख सकते हैं। ये हमारे दो मिस्त्री बैठे हुए हैं, देखते हैं कौन फर्स्ट मारते हैं। इसमें चेक करिए, पहले मोटर का कॉमन टेस्ट चेक किया जा रहा है और इसके बाद कनेक्शन किया जाएगा कैपेसिटर और टाइमर का। तो देखते रहिए इस वीडियो में। बताइए कि कॉमन कौन है इससे स्पिन मोटर, सुखाने वाला मोटर का कॉमन कौन है वीडियो में बताइए। कितना बता रहा है वीडियो? 164। ये दोनों को छोड़ के यहाँ से उठाइएगा।